अच्छा जी, इस वक्त कदीर भाई ने मुझे एक और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत जानवर के साथ खड़ा किया है। आप ज़रा इस जानवर की हाइट देख सकते हैं कि किस हाइट का है। इस वक्त मेरी हाइट भी तकरीबन इस जानवर के हाइट से बल्कि मुझसे भी ऊंचा है। और इस वक्त मैं कदीर भाई से पूछूं, कदीर भाई आप मुझे ये बताएं, ये जानवर कौन सी नस्ल का जानवर है? ये भी ब्राह्मण है सर। अच्छा, ये भी ब्राह्मण है। तो ये इसका नाम आपने क्या रखा है जानवर का? बादल नाम रखा है। अच्छा, इसका बादल। तो ये बादल नाम की कोई खासियत, आपने क्यों इसका बादल नाम रखा? खासियत ये है कि सर ये भी बादल की तरह छा जाता है। अच्छा, इसीलिए रखा है। मतलब ये जब बैठता है तो बादल की तरह छा जाता है, या इस बैठने और चलने में ऐसा ही लगता है कि बादल ही है। अच्छा अच्छा, बादल ही है, बादल। अच्छा, तो मुझे ये बताएं, तो ये कितने मन का जानवर होगा आपके ख्याल में? 40 मन तकरीबन। अच्छा, 40 मन। इसकी भी तकरीबन 40 मन है ये। तो ये आप मतलब कितने रेंज में आप ये जानवर आप देंगे? तकरीबन 90 लाख में। अच्छा, 90 लाख। और इसका भी तकरीबन 5 साल ही आपने इसको पाला होगा? हाँ, ऐसे ही समय। अच्छा अच्छा अच्छा, आप जानवर की माशाल्लाह हाइट देख सकते हैं। इस वक्त जानवर की हाइट कितनी है? ये माशाल्लाह इस वक्त 6 फुट से भी ज़्यादा ऊंचा जानवर है ये। और इसकी आप सेहत देख सकते हैं। इस वक्त हम खड़े हैं सुरमावाला कैटल फार्म्स पे, और इस वक्त इतने खूबसूरत जानवर है, आप यकीन जाने देखने का भी दिल करता है, आने का भी दिल करता है। आप हमारे यूट्यूब के पेज को लाजमी सब्सक्राइब करें, फेसबुक के पेज को लाजमी लाइक करें, और Pakmandi.Pk को लाजमी विज़िट करें। आपको वहाँ पर ऑनलाइन जितने भी जानवर हैं आपको मिलेंगे। अपने इस भाई को दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।